अगर आप पुरानी खांसी से परेशान है, बड़े समय से खांसी ने आपको दुखी कर लिया है, आपने दवाइयां खा ली है, आपने घर के नुस्खे भी ट्राई कर लिए दादी नानी के सारे, तो मेरे पिटारे से आपके लिए बहुत अच्छी एक होम रेमेडी। आपने क्या करना है, एक अमरूद ले लेना है। अमरूद आप नॉर्मल अमरूद लीजिए, ना ज्यादा पका हुआ ना कच्चा होना चाहिए, उसको आप भून लीजिए। अगर आपके घर में चूल्हा है, चूल्हे की राख जो होती है गरम गरम जब होती है उसमें दबा दीजिए। अगर चूल्हा नहीं है, इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो कोई परेशानी नहीं है, गैस पे ही आप इसको भून लीजिए। भून के आपने इसको काट लेना है। काट के आपने काला नमक जो होता है, या आप नमक बना भी सकते हैं, काली मिर्ची का पाउडर, और आपने सेंधा नमक लेके आप मिक्स करके दोनों चीजें मिला के और खा लीजिए। इसके आधे घंटे तक ना पानी पीना है ना कुछ खाना।